अस्सलाम वालेकुम। आज मंगल का दिन है और 4 तारीख है आज। तो मैं यहाँ थयन पार्क में से गुज़र रहा हूँ। सामने आप देखते हैं जो है ना, ये थयन पार्क है सारा। और अगर सामने देखें तो आपको जो है ना समुंदर भी नज़र आ रहा है। पार जो है ना ये ओस्लो प्लाजा के पीछे। और इधर आपका जो है ना बुतानिस आगे है, म्यूज़ियम जो है ना। और इधर जो है ना वो जो है ना स्विमिंग पूल है। कल से यानी बारिश शुरू हुई थी और आज भी बारिश ही थी। रात को भी, आज भी जो है ना तकरीबन दिन को बारिश होती रही है। सामने जो है ना आप देख रहे हैं कि जो है ये स्विमिंग पूल है, अभी तैयार नहीं हुआ मुकम्मल तौर पर। मेरे ख्याल इस साल के आखिर में ये तैयार हो जाएगा। तो बड़ा खूबसूरत जो है ना स्विमिंग पूल उन्होंने बनाया है। तो उम्मीद है कि जो है ना ये यानी मॉडर्न किस्म का ये स्विमिंग पूल होगा। इसमें हर किस्म की सहूलत होगी। ऊपर जो है ना ओपन जो नज़र आ रहा है, मेरा ख्याल ये ओपन स्विमिंग पूल होगा। और ये बिल्डिंग के अंदर जो है ना फिर इन जो है ना ये अंदरूनी हिस्सा है इसका। ये सामने जो है नर्सरी है, बाहर आगे है। इस वक्त हल्की हल्की बारिश हो रही है और जो है ना मैं यहाँ इस बाग में से गुज़रते हुए जो है ना यानी अपनी मंजिल की तरफ जा रहा हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए। तो सामने आप देख रहे हैं कि जो है ना ये पहाड़ नज़र आए हैं, पहाड़ नज़र आ रहे हैं। और जहाँ से वो यानी शी का जो उन्होंने वो जगह बनाई हुई है वो भी नज़र आ रही है। तो बारिश भी हो रही है। सोचा कि ये छोटी सी वीडियो बना कर आगे चलता चलूँ। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अगर पसंद आए तो आप इसको लाइक करें और शेयर करें। तो इसी पर मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।